बच्चों ये देखो हमारे पास कितने सारे टॉयज है। सारे टॉयज गंदा हो चुका है। चलो एक एक करके सारे टॉयज को धोते हैं और उसके बाद डैम पर लगाएंगे। चलो टॉयज को धोते हैं। चलो ये देखो बच्चों ये हमारे पास टेम्पू है। चलो इसको क्लीन करते हैं। वाह बच्चों ये देखो हमारा टेम्पू पूरा क्लीन हो चुका है। चलो अब इसको डैम पार कराते हैं। चलो बच्चों देखो टेम्पू आ चुका है। अब चलो दूसरे कार को लेके आते हैं, उसको भी डैम पार कराएंगे। चलो तो इसको लेके चलते हैं, उसको भी क्लीन करेंगे, उसके बाद उसको भी डैम पार कराएंगे। चलो क्लीन करें। ये देखो बच्चों अपने पूरा ट्रेन क्लीन हो चुका है। चलो इसको भी अब रैम पार कराएं, उसके बाद बहुत मजा आने वाला है। चलो इसको रैम पार कराते हैं। तो ये देखो ट्रेन पूरा क्लीन हो चुका है। चलो इसको भी रैम पार कराएं। बच्चों ये देखो ट्रेन भी आ चुका है पार्किंग में। चलो अब दूसरे कार को लेके आते हैं। बच्चों अब दूसरे टॉयज को क्लीन करते हैं, उसको भी रैम पार कराएंगे और पार्किंग में लगा देंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहना। तो ये देखो बच्चों अपना कार पूरा क्लीन हो चुका है। चलो इसको भी अब रैम पार कराते हैं। तो बच्चों देखो 3 टॉयज आ चुका है। चलो अब दूसरे कार को लेके आते हैं, बहुत मजा आने वाला है। चलो अब स्पॉट बाइक को क्लीन करते हैं, उसको बाद उसको भी रैम पार कराएंगे। चलो स्पॉट बाइक को क्लीन करें। तो ये देखो बच्चों अपना स्पॉट बाइक पूरा क्लीन हो चुका है। चलो इसको भी अब रैम पार कराएं, बहुत मजा आने वाला है। चलो तो बच्चों ये देखो हमारे पास अभी इतने सारे टॉयज बचे हैं। चलो काउंट करें अभी कितने टॉयज बचे हैं क्लीन करने के लिए। चलो काउंट करें 1 2 3 4 5। अभी टोटल 5 कार बचे हुए हैं क्लीन करने के लिए। चलो इन सारे टॉयज को क्लीन करते हैं। चलो स्पॉट कार को क्लीन करें। तो बच्चों ये देखो अपना स्पॉट कार क्लीन हो चुका है। चलो इसको भी अब रैम पार कराएं। चलो बच्चों अभी इस टॉयज को देखते हैं कौन सा टॉय। ये तो क्लीन करने पे ही मालूम चलेगा। चलो इसको अब क्लीन करें, उसके बाद देखेंगे कौन सा टॉयज है। वाह बच्चों ये तो स्कूटी है। चलो इसको भी रैम पार कराएं, बहुत मजा आने वाला है। चलो इसको रैम पार कराते हैं। तो बच्चों ये देखो अपना 6 टॉयज आ चुका है, क्लीन हो गए। चलो अब बाकी सारे टॉयज को भी लेकर आते हैं क्लीन करके। तो ये देखो बच्चों ये तो अपना लग रहा है फार्मर ट्रैक्टर है। चलो इसको भी क्लीन करते हैं, उसके बाद रैम पार कराएंगे, बहुत मजा आएगा इसको क्लीन करने में। चलो इसको क्लीन करें। वाह बच्चों ये देखो ये तो अपने क्लीन हो चुका है। चलो इसको भी अब रैम पार कराएं। जो अपना फार्मर ट्रैक्टर भी आ चुका है। चलो अब दूसरे कार को लेके आते हैं। बच्चों अब हमारे पास ओनली 2 टॉयज बचे हुए हैं। चलो इन सारे भी टॉयज को क्लीन करते हैं। एक ही बार में दोनों टॉयज को क्लीन करेंगे और देखेंगे ये कैसे चल रहा है। वाह बच्चों ये देखो अपना साइकिल तो क्लीन हो चुका है, बट इसका सीट ही नहीं मिल रहा है। चलो इसको भी अब पार कराते हैं रैम। तो बच्चों ये देखो अभी अपना पानी में एक और कार बचा है। चलो इसको बाहर निकालते हैं और चलो इसको भी रैम पार कराएं। चलो इसको ढूंढे कहाँ गया। वाह बच्चों ये देखो अपना कार मिल चुका है, एकदम क्लीन भी हो चुका है। चलो इसको भी अब रैम पार कराते हैं।
तो बच्चों ये देखो अपने सारे टॉयज क्लीन होके आ चुके हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए।